रमजान की सबसे बड़ी तैयारी क्या है कि अपने दिलों को साफ कर लो पहले से। जिस दिल में नफरत हो, बुग़्ज़ हो, किसी के लिए गुस्सा हो, किसी के लिए क्या क्या जज्बे हों, दिल साफ करना। तुम्हारा दिल एक आंगन है, एक सहन है, इसमें बुग़्ज़, नफरत, हसद, पता नहीं क्या क्या गंदगियां आएंगी और आती रहेंगी। बच्चों एक काम करो, झाड़ू पकड़ लो।